असलम उर्दू टीचर में मैं शरीफ चित्राली आपकी खिदमत में हाजिर हूँ आज की वीडियो में हम मुख्तर तौर पर बात करेंगे अफसाने में वहदत तासुर के हवाले से वहदत तासुर के लफ्ज़ी मानी की बात करें तो वहद एक को कहा जाता है और तासुर का मतलब असर के हैं यानी इन दोनों जो अलफाज हैं इनको हम अगर मिला के आ, इनके मानी बताएँ तो एक असर तो जैसा कि हम जानते हैं कि अफसाना जो होता है इसमें ज़िंदगी का कोई एक जुज़ या एक वाकया कहानी की शिकल में हमारे सामने पेश किया जाता है जिससे हमारे जहन पर जो असर पड़ता है वो एक असर होता है और जब हम नावल की बात करें या ड्रामा की बात करें तो उसमें आप देखें कि बहुत से वाकयात होते हैं बहुत से किरदार होते हैं बहुत सी कहानियाँ होती हैं जैसा कि एक नावल में मरकजी किरदार भी है ज़मनी किरदार और उन किरदारों के इर्द गिर्द और बहुत से किरदार होते हैं और हर किरदार के हर किरदार की अपनी कहानी होती है तो इसको हम पढ़ते हैं तो हमारे जहन पर कई असरा पढ़ सकते हैं कई असर पड़ते हैं और इसके मुकाबले में जब हम अफसाना पढ़ते हैं तो चूँकि वो एक वाक़ होता है या एक कहानी होती है और ज़िंदगी का कोई एक हिस्सा पेश किया जाता है इसलिए हमारे जहन पर एक असर पड़ता है और इसी चीज़ को बहुत तासुर कहा जाता है और बासी नाकदीन ने इसकी बड़ी ख़ूबसूरत मिसाल भी हमारे सामने पेश की है जैसा कि कहते हैं कि आ, नावल इस तरह है जैसे आप आ, जैसे कोई एक नावल नगार किसी बड़े हाल में दाखिल होता है और बड़े हाल में दाखिल होने के बाद वो हाल में मौजूद हर चीज़ के बारे में हमें बताता है जैसे हाल में कुर्सी है जैसे हाल में पंखे हैं जैसे टेबल हैं जैसे बल्ब हैं जैसे दीवारें हैं उन सब के बारे में हमें बताता है कहानी सुनाता है और उसके मुकाबले में जब हम अफसाना निगार की बात करते हैं तो उसके हाथ में एक टार्च होता है और उस टार्च को लेकर वो एक हाल में दाखिल होता है और जाके उस हाल में कोई एक चीज़ तलाश करके उस एक चीज़ के हवाले से हमें तफसलत बताता है या उसकी कहानी हमारे सामने पेश करता है तो इस तरह जब एक चीज़ के हवाले से वो कहानी हमारे सामने पेश हो जाए तो ज़ाहिर है फिर हमारे जहन पर एक असर पड़ता है और इसी चीज़ को इसी ख़ूबी को जो है वहद तासुर कहा जाता है यानी एक असर का पड़ जाना तो आज की मुख्तर वीडियो ये थी आ, इस हवाले से कोई भी सवाल हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और मुझे उम्मीद है कि वहद तसुर के हवाले से आपका जहन क्लियर हुआ होगा बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज